रही शिवनाथ सिंह की भी ले गए वहाँ से आके फिर जगड़िया ले जाके अब बैग करके लगा देंगे तो बड़ा हाँ तेल निकल जाए काफी वहाँ जाके होता है पंप पर हिसाब हो जाती जो ले ले ना रहे दे हिसाब पंप पर करो चल सरदार गोरी हाँक रहा है वीडियो होने चाहिए ना। गेटा बंद कर कलच है वैसे इतना भले आराम से कलच टंका से धैला से हो जाए साला का घेरवे है बड़ा जाम ये लंग चापहु ना ये लंग ता हेडलाइट जले हे इने कर नीचे पूरा जा चाबी नीचे जा हां हैंड ब्रेक उठा हे गिरा दे गिरा लो खावा लगा हे नंबर 9 ले ले 3 नंबर नीचे गियर लगाओ ना वो अरे पराठून बढ़ाई कर सारे 10 गाड़ी के बोले बस जाम में पैसा लगा फिर ब्रेक धर सही कहते कैसे गाड़ी ढुकै थी ओकरा उन्हें से गाड़ी ले है ओकर का दसर है वो ठोक लेती है हम अपने साइड में हां अपने साइड में जाइए ओकरा गाड़ी आवे के साथ में ओकरा निकले ना देबै तू पराठ कह के हम तो अपने साइड में पड़ी तो ओकरा सामने से गाड़ी है वो ओवरटेक करे छै तेरा ये हमने पटे ड्राइवर न रहूगा मैं पूरा एकदम कल्याण कर दी ड्राइवर में सिखा लीजिए सर अगर अभी यहाँ वहाँ और गियर वाला लगाओ ना तो स्पीड चलता है ना लगावा वाह गियर लगा तो नहीं चला बाबू तू बुढ़िया के ठीक से हो इन्हें देखिए और साला चल ना चल तो रांची चलेंगे बस चल गए बाजार खाली हो गए हां बाजार खाली हो गए बाजार हुआ हां बाजार खाली